जी हाँ उस्तादो, तो माशाअल्लाह की हाल है, ठीक हो? मैं थोड़ा प्यारा दोस्त अजहर इकबाल और तुसी यूट्यूब चैनल देख रहे हो अजहर हाल चाल है। अज माशाअल्लाह तुहानूं विखाण लगा कि कंक्रीट पंप की बैक साइड ते जिहड़े नवे मॉडल दे विच लाइटां वाले बॉक्स आउंदे ने, अज मैं वो तैयार करन लगा। ए फर्मा असां तैयार कर लिया इहदा इस तरह करके। ए प्लेटां भी कट लईआं ने, ए वेख लो। तो ये हुण इहदी पमैश करके सारा कुछ करके तुहानूं विखाउने आ कि असीं इहदे बॉक्स किवें तैयार करांगे। तो वीडियो के नाल रहना है, वीडियो बड़ी मजे की बनने वाली है। तुहानूं मुकम्मल बॉक्स तैयार करके रंग करके सोहने लश पश करके अजहर हाल चाल विखावेगा। वीडियो के नाल बने रहना है।
जी हाँ उस्तादो, तो माशाअल्लाह वेख लो असी आए अपने खाने तैयार कर ले ने लाइटां वाले। ये कंक्रीट पंप दियां बैक लाइटां दे ये बॉक्स बाहर होंदे ने, लेकिन असी पाकिस्तान दे विच अलहमदुलिल्लाह तैयार करते पे हैं। ते जिन्हें बिरावां नूं भी चाहिदी होवे ना, तुसा कमेंटां दे विच दसना दा, असीं तुहानूं ये बना के भेजांगे मुनासिब कीमत दे विच। ते अलहमदुलिल्लाह कंक्रीट पंप दा ये बैक लाइटां वाला सिस्टम भी इंशाअल्लाह असीं चालू कर दित्ता दा। ते तुहाडे नाल वीडियो नाल रहना है। अगे तुहानूं विखावांगे कि रंग किवें हुंदियां ने और किस तरह इहदे खाने सुराख और सैन वाली लाइट लावन दा तरीका कार है। ते वीडियो दे नाल रहना है। जी हाँ दोस्तों, माशाअल्लाह तुसी वेख्या उसी कि नवे मॉडल दे सानी दे बॉक्स असां बना दिते ने। लाइटां जरा पुरानियां ने, लाइटां बाद च लावांगे, चंगे मॉडल दी लावांगे, नवीं लावांगे, लेकिन फिलहाल असी नवे मॉडल दे जिहड़े बॉक्स ने वो तैयार कर दिते ने। काफ़ी दिनों तो असी ये लगे सी, लेकिन अज चेक करो कि ये माशाअल्लाह असी जैक भी इहदा रंग कीता सी, नाल ए भी थल्ले वाला भी जैक कीता सी, ते हुण बॉक्स तैयार कीते ने। ते ये बॉक्स बने माशाअल्लाह ज़बरदस्त ने, लेकिन आ जरा थोड़ा जिहा ना ढिला है। ते इधर आ जाओ, तुहानूं विखाउणा दूजा बॉक्स। ते आ बॉक्स देख लो माशाअल्लाह ठीक है, ज़बरदस्त ने। ते इधला भी आया था रंग कीता दा, इधरों जरा विखाई ए साइड तो चेक करो कि मैं शेप बड़ी कैसी आउंदी है दी, ज़बरदस्त शेप आउंदी है दी। ते ये असीं नवे मॉडल दे बना लेने। ते अलहमदुलिल्लाह हुण लाइटां लियावांगे, नवीं लाइटां लियावांगे, वो इत्थे लावांगे विच तोड़ तक लंबी लाइट लगेगी, रिवर्स लाइट इत्थे लावांगे जी बढ़ेगी। तो कोई सेफ्टी वास्ते वो लाइट लगती है, इतनी जगह अस छड्डिए तो सेफ्टी लाइट लगेगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगे या नवे नवे साढ़े फार्मूले तुहानूं अच्छे लगते हैं तो साढ़े चैनल को सबसक्राइब करना है, क्योंकि नवी नवी वीडियो तुहाडे कोल भी आउंदी रहे। तो दुआवां याद करना है। अल्लाह हाफिज़।